इन सर्दियों में एक बात जो सबसे ज़्यादा परेशान करती है वो है बच्चों में होने वाली सर्दी जुकाम, क्योंकि इस मौसम में हमारी इम्यूनिटी सबसे ज़्यादा कमज़ोर हो जाती है। चाहे वो बच्चे हों या बड़े हों, सबको सर्दी खांसी जैसी परेशानी घेर ही लेती है। इस बदलते मौसम में अपनी और बच्चों की इम्यूनिटी स्ट्रांग बनाना बहुत ज़रूरी है। इस सब के लिए मैं बता रहा हूँ अमृता रस सिरप। यह अमृता रस सिरप जो है यह 50 साल से भी पुरानी सिरप है। यह पूर्ण रूप से आयुर्वेदिक सिरप है अमृता रस। इसमें तुलसी, दालचीनी, मुलेठी जैसी 15 से भी अधिक जड़ी बूटियां शामिल हैं, जो खास तौर पर हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करने का काम करती है। इसको लगातार यूज करने से सर्दी खांसी नहीं होती है।